रखिए, ढीला छोड़ दीजिए, क्लोज, एकदम रिलैक्स रखिए, लूज रखिए, लूज रखिएगा, वेरी गुड, ठीक, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़ दीजिए, गुड, छोड़ दीजिए मेरे हाथ पे, गुड, ढीला छोड़ दीजिए, ढीला छोड़ दीजिए, गुड। थोड़ा आप गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, गुड, फिर से छोड़िए, रखिएगा, गहरी सांस लीजिए तो छोड़िए, हाँ से छोड़िए, हाँ गुड, लूज रखिएगा, एकदम शरीर ढीला छोड़ दीजिएगा मैडम, लूज रखिएगा, लूज रखिए, गुड, गुड, छोड़िए, हो गया बाबू, गहरी सांस लीजिए, छोड़िए पूरा, छोड़िए अच्छे से, हाँ गुड, वंस मोर, छोड़िए, छोड़िए पूरा, गुड, फिर से छोड़िए, ठीक है, सिर्फ छोड़ दो, रिलैक्स लूज, लूज रखो, शरीर ढीला छोड़ दो बाबू, गुड, वंस मोर, लूज रखिए बाबू, एकदम रिलैक्स रखिएगा, लूज, गुड, ढीला छोड़ दीजिएगा, लूज, गुड, कुछ सुनाया आपको, लूज, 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 हाँ रिलैक्स, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, गुड, वंस मोर, छोड़िए, रिलैक्स रखिएगा, ढीले छोड़ दीजिए आंटी, लूज रखिएगा, लूज रखिए, हाँ गुड, जो अच्छा है पेशेंट के लिए से या कुछ एक्सरसाइजेस से ना ठीक होता है तो उसके साथ में हाँ गुड, वेरी गुड, वंस मोर, छोड़िए, फिर छोड़िए, यहाँ रखिए, लूज रखिए, एकदम रिलैक्स रखिएगा, रिलैक्स रखिए, कुछ नहीं होगा, गुड, थोड़ा गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, पेट छोड़िए तो लूज, गुड, गुड, लूज रखना, ठीक है, देखो जरा, लूज रखो, लूज रखो, ढीला छोड़ दो, अंदर गहरी सांस लो और छोड़ो, गुड, गुड, फिर छोड़ो, अभी आपने वीडियो में
छोटी छोटी क्लिप्स के माध्यम से हमारा ट्रीटमेंट का मेथड देखा, जो हम लोग छोटे छोटे खंड में करके लोगों को ये दिखाने के लिए कहते हैं कि हम लोग का एक्चुअल मेथड जो ट्रीटमेंट का है वो किस प्रकार का है। जो भी लोग जोड़ों की समस्या से जूझ रहे हैं या लंबे समय तक बैठ कर के एक सिचुएशन में काम करते हैं, इसके कारण से होने वाली पोस्चरल समस्याएं, जोड़ों में तकलीफ, अकड़न या दर्द रहना शुरू हो जाता है, वो लोग, जीवन शैली जिनकी असंतुलित है वो, और उसके अलावा सियाटिका, डिस्क प्रोलैप्स के मरीज, सर्वाइकल का जो समस्या, गर्दन की समस्या को सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस कहते हैं, या गर्दन में होने वाली आम समस्या जैसे अकड़न हो गया, या माइग्रेन के पेशेंट जो होते हैं काफ़ी दवा खा करके परेशान है, हेडेक माइग्रेन से परेशान है, वो सभी लोग इस तरह का जो हम लोग का ट्रीटमेंट मेथड है वो अपना सकते हैं और अपने जीवन को आसान बना सकते हैं। अगर सभी जगह से परेशान हैं दवाई खा के और अपने को ठीक रखना चाहते हैं तो वो लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं और अपनी चिकित्सा को अपना करके ठीक हो सकते हैं। अपनी जीवन शैली को दुरुस्त रखें, पोस्चर का ध्यान रखें, उठने बैठने की मुद्राएं जो हैं उसका ध्यान रखना ही पोस्चर का ध्यान रखना होता है, और इससे हम बहुत हद तक अपने जोड़ों को बचा सकते हैं। हमारे कुछ जोड़ हैं जो हाईली मूवेबल हैं, जैसे हमारी गर्दन, हमारे कमर, घुटने, इन सबों में इंजरी होने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि हम लोग के शरीर में इनका इस्तेमाल अधिक होता है। लंबे समय तक कमर पे भार दे के बैठते हैं, खड़े होकर के चलते हैं, तो ये घुटने, कमर, गर्दन की तकलीफ़, गर्दन से हम लोग थोड़ा किसी से बात भी कर रहे हैं तो ऐसे ऐसे गर्दन करके हाँ कर रहे हैं। उसके अलावा गर्दन झुका करके काम करना, मोबाइल लैपटॉप का अधिक प्रयोग करना, बाइक चलाना, गाड़ी चलाना, हर समय में, ये सभी हमारे कॉमन जोड़ हैं, इंजरी के साइट हैं जहाँ ये समस्याएं हो जाती हैं क्योंकि इस पे भार शरीर का अधिक पड़ता है, इनको अधिक काम करना पड़ता है। तो इससे सुरक्षित से बचने के लिए, फर्दर इंजरी ना हो इसको बचने के लिए भी, पेन है तो उसके लिए, रीस्टोरेशन, अपने शरीर के फंक्शन को रीस्टोर करने के लिए, इन सब तरह की हमारी जो चिकित्सा है कायरोप्रैक्टिक चिकित्सा एक बहुत अच्छी चिकित्सा विधि है कायरोप्रैक्टिक। उसके साथ में हम लोग जो फिजियोथेरेपी और अन्य कपिंग थेरेपीज़ वगैरह के साथ जो होलिस्टिक हेल्थ पे एक काम करते हैं उसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। 70 to 90% सक्सेस रेट जोड़ों की तकलीफ़ों के मरीजों का है और ये निश्चिंत होकर के लोग इसको अपना सकते हैं और अपनी जीवन शैली को आसान बना सकते हैं। थैंक यू। मैं डॉक्टर सर्वेश, आपका फिजियोथेरेपिस्ट, आपका कायरोप्रैक्टर। धन्यवाद। सभी लोग खुश रहें।